अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ आपका दोस्त मोहम्मद उस्मान। व्यूअर्स, ये लुमिनस कंपनी का यूपीएस है जिसकी किट मैंने सामने रखी हुई है, इलेक्ट्रा 850 वीए। इसकी ड्राइव की प्रॉब्लम थी जो कि मैंने सॉल्व कर दी है, लेकिन ये वीडियो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को फ्यूचर में आसानी हो कि हम किसी भी लुमिनस यूपीएस की किट की ड्राइव को कैसे चेक करेंगे, और अगर हमारे सामने ऐसा कोई फॉल्ट आ जाए तो हम उसे कैसे सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले, अगर जिस साइड की ड्राइव ठीक काम नहीं कर रही हो तो आप लोगों ने उस साइड को पूरा निकाल देना है और बारी बारी एक एक आईआरएफ को चेक कराना है। अगर आईआरएफ सब कुछ ठीक हो तब उसके बाद आप लोगों ने ऐसा करना है कि यहाँ पर इसके ड्राइव पे 4 ट्रांजिस्टर लगे होते हैं। एक यहाँ पर लगा होता है, एक ये वाला है और एक ये वाला है। मैं इसकी कोड आप लोगों को बता देता हूँ, Q4, Q3 एंड Q5। और एक यहाँ पर लगा होता है जो इसके ड्राइव के साथ कनेक्ट होता है, Q20। तो आप लोगों ने इस तरह करना है कि ये 4 ट्रांजिस्टर जो है तो आप लोगों ने ये चेक कराने हैं, बारी बारी चेक करेंगे। अगर कोई लीकेज हो तो आप लोगों ने ट्रांजिस्टर चेंज करने हैं। अगर ये भी ठीक हो और यहाँ पर R70 15 ओम की रजिस्टर लगी होती है और यहाँ पर भी एक R68 15 ओम की रजिस्टर लगी होती है, अगर ये रजिस्टर ख़राब होगी तब भी इसकी ड्राइव में प्रॉब्लम आएगा। लेकिन जब ये रजिस्टर भी ठीक हो, ट्रांजिस्टर भी ठीक हो, तो आप लोगों ने बस सिंपल एक काम करना है कि यहाँ पर एक डायोड लगा होता है, D7 एंड D5। ये 2 डायोड जो है तो आप लोगों ने चेंज करने हैं। उसके बाद इंशाल्लाह आप लोगों का ड्राइव ठीक हो जाएगा। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर 14007 डायोड लगाया है, डिप में लगाया है मैंने क्योंकि SMD मौजूद नहीं था, और यहाँ पर भी मैंने डिप में लगाया हुआ है। तो जब मैंने ये दो डायोड लगा दी, ये ट्रांजिस्टर तो मैंने चेंज कर दिए थे लेकिन फिर भी इसका ड्राइव ठीक काम नहीं कर रहा था। तो जब मैंने ये 2 डायोड लगा दिए तो फिर इसका ड्राइव जो है तो ठीक हो गया। आप लोगों के सामने मैं इसका ड्राइव चेक करता हूँ कि इसके ड्राइव को कैसे चेक करेंगे। मल्टीमीटर को आप लोगों ने वोल्ट पे लाना है। एक प्रॉब आप लोगों ने नेगेटिव पे रखना है और दूसरे को आपने बारी बारी चेक कराना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर 6 वोल्ट आ रहे हैं और इसके दूसरे साइड पे 12 वोल्ट आ रहे हैं। अगर हम इस साइड को चेक करें, इन दोनों का जो वोल्ट होगा ड्राइव का तो दोनों सेम ही होगा। अगर कोई ऊंच नीच होगी तो फिर ड्राइव में प्रॉब्लम आएगी। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं 6 वोल्ट आ रहा है और यहाँ पर भी 12 वोल्ट आ रहा है। ये ड्राइव जो है तो इस वाले ड्राइव से थोड़ा ज़्यादा होगा और ये वाला ड्राइव जो होगा तो ये 5 वोल्ट दिखाएगा। मैं इसका ड्राइव चेक करा, दूसरे साइड का ड्राइव चेक करा देता हूँ। आप लोग देख सकते हैं 5 वोल्ट दिखा रहा है, DC 5 वोल्ट। तो इसका ड्राइव ठीक है। अब इसका इस ट्रांजिस्टर का चेक करा तो ये भी 5 वोल्ट दिखा रहा है, ये भी ठीक है और ये भी ठीक दिखा रहा है, ये भी ठीक है। तो दोस्तों, आप लोगों ने ड्राइव इसी तरह चेक करानी है। अब हमारा किट क्लियर हो चुका है और इंशाल्लाह अब ये ठीक काम करेगा। जब ये स्टार्ट होगा तो आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगा वीडियो। दोस्तों,
मेरे वीडियो बनाने का मकसद ये है कि हमारे कुछ मैकेनिक हजरात जो है तो अक्सर ऐसा फॉल्ट का सामना करते हैं तो उनके लिए मुश्किल हो जाता है, तो वो ये वीडियो देखकर आसानी से उस फॉल्ट को हल कर सकते हैं। अपने दुआओं में याद रखिए। मैं इजाज़त चाहता हूँ। वस्सलाम। तो व्यूवर्स, अब हमने इसे फिट कर दिया है और आप लोगों के सामने इसे ऑन करके लगाते हैं। यूपीएस ऑन हो गया है। अब हम इस पर लोड डालते हैं। 400 वाट मैंने डाल दिया है और यूपीएस ने आउटपुट दे दिया है बिल्कुल ओके। अब हम इसकी चार्जिंग चेक करते हैं। मेन पे शिफ्ट हो गया है और चार्जिंग स्टार्ट हो चुका है। आप लोग देख सकते हैं यूपीएस ने चार्जिंग स्टार्ट कर दी है और बिल्कुल ओके काम कर रहा है। तो फ्रेंड्स, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक ज़रूर करना ताकि हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। वस्सलाम।